नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका एसी फ्रिज वाले चैनल पर। आज हम आपके लिए लाए हैं एक नया एसी इंस्टॉलेशन। सबसे पहले इंडोर यूनिट को दीवार पर बिल्कुल लेवल करके फिट किया गया। उसके बाद ड्रेन पाइप और कॉपर पाइप को सही तरीके से सेट किया गया ताकि किसी तरह का लीकेज ना हो और लुक भी क्लीन रहे। अब बारी थी आउटडोर यूनिट की। इसे मजबूत स्टैंड पर सुरक्षित तरीके से लगाया गया, वायरिंग और कॉपर लाइन को ध्यान से कनेक्ट किया गया और वाइब्रेशन फ्री इंस्टॉलेशन पूरा हुआ। आखिर में वैक्यूमिंग और गैस चेक करके एसी को चालू किया गया। रिजल्ट एकदम दमदार कूलिंग और जबरदस्त एयर फ्लो। तो दोस्तों, ये था एसी इंस्टॉलेशन का पूरा प्रोसेस। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें और एसी